हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। गाइस देखिए, आज हमारे पास एक नया प्रोडक्ट है और दो है, वैसे दो नया प्रोडक्ट है। ये है लाइटनिंग टू हेडफोन जैक, और इसमें है गाइस एक बोया का माइक जो है वो ज़रूरी है। बहुत दिन से जो आवाज़ नॉइस जो होता है ना आसपास का बहुत ज़्यादा आ रहा था। देखिए अभी जैसे आवाज़ आ रहा है, बहुत ज़्यादा मुर्गा उर्गा का आवाज़ आ रहा होगा, मुर्गे भी चिल्ला रहा है पूरा उधर। चलिए ये सब को अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं। अनबॉक्स कुछ देखिए इतना कुछ जो है इसके अंदर में है। यहाँ पर बोया लिखा हुआ है ब्लैक कलर में ही, और इसके अंदर माइक है, साथ में वो उसका जो नॉइस कैंसलेशन वाला है। इसमें बैटरी और वो जैक है कैमरा में कनेक्ट करने वाला। इसमें इसका इंस्ट्रक्शन है, ये क्या है, ये वारंटी कार्ड है मेरे ख्याल से। हाँ ये वारंटी कार्ड है, और बोया का जो है दो स्टिकर भी है, एकदम आईफोन जैसा दो स्टिकर भी मिला है। और ये पता नहीं क्या है। चलिए अब इस माइक को जल्दी से करते हैं ओपन। चलिए माइक आ गया बाहर। ये बहुत ज़्यादा लंबा केबल है, पूरा एकदम पूरा बहुत ज़्यादा मुड़ा हुआ है, बहुत लंबा है। यहाँ पर भी एक बैंड दिया हुआ है। बहुत ज़्यादा लंबा केबल है। केबल देखिए कितना लंबा है, देख रहे वायर इसका। तो मेरा आईफोन में जो है वीडियो बन रहा है, तो उसमें मेरे को चेक करना होगा। माइक अभी तक चेक भी नहीं किए हैं, अभी तो अनबॉक्स कर ही रहे। और उसके लिए एक तो इस चीज़ का भी ज़रूरत पड़ेगा आईफोन में, क्योंकि हेडफोन जैक नहीं, हेडफोन के लिए जो है होल नहीं रहता है, तो ये वाला कनेक्टर का ज़रूरत पड़ेगा। इसको भी ओपन करते हैं। चलिए थोड़ा साइड में रख लेते हैं पहले, क्योंकि इसका कुछ काम नहीं आएगा ये सब ये वाला के बिना। पूरा अच्छा इधर से खुलता है, टेप उप लगा हुआ पूरा। इसमें भी कुछ इंस्ट्रक्शन मैनुअल है अंदर में शायद। और ये देखिए ये है प्रोडक्ट अंदर का, इतना छोटा सा चीज़। ये जो है मेरे को 900 रुपये का पड़ गया ऑफलाइन मार्केट में। ऑनलाइन में हम लोग का जो यहाँ पर डिलीवरी नहीं दिखा रहा था इस जगह पर एड्रेस में, तो मेरे को ऑफलाइन लेना पड़ा। देखिए 900 रुपये का पड़ गया ये इतना छोटा सा चीज़। एप्पल का कंपनी का है। और ये बोया का माइक जो है ये 800 रुपये का पड़ा है। चलिए इसको जो है जल्दी से निकालते हैं। बस ये है वो छोटा सा चीज़। फिर इसको जो है अब टेस्ट किया जाए, पता नहीं होगा कि नहीं। ये छोटा सा इसको टेस्ट करते हैं। चलिए गाइस उसको तो लगा दिए हैं, इसको भी लगा लेते हैं। ये इसका माइक जो है रेडी हो रहा है, लगा के देखते हैं वैसे ही हो रहा है कि नहीं काम, देखते हैं बोल कर। गाइस देखते हैं, चेक करते हैं आवाज़ ये कनेक्ट ले रहा है या नहीं ले रहा है। अभी तो पता नहीं कुछ की लिया है या नहीं लिया है। चलिए पहले तो हम ही चेक कर लेते हैं, अभी मेरे को भी पता नहीं है। गाइस जो साउंड जो है मेरा सुनाई दे रहा है, अभी जो इससे पहले टेस्ट किए। हाँ अभी जाके फिर इसको ओपन करके सुने तो साउंड जो है सुनाई दे रहा है, आप लोग को पता चल जाएगा। देखिए अभी जैसे बाहर, अभी हम यहाँ खड़े हैं, माइक जो है उधर है, तो कैसे सुनाई दे रहा है। और इसके बाद देखिएगा लगाते हैं आप सही से। गाइस अभी देखिए मेरा आवाज़ जो है पूरा एकदम क्लियर सुनाई दे रहा होगा, आशा करते हैं, क्योंकि बाकी जो है मोबाइल सब में ये वाला जल्दी सपोर्ट नहीं लेने खोजता है बोया वाला माइक। जो मेरे को इसमें कुछ सेटिंग नहीं करना पड़ा, आईफोन 13 है मेरा वाला, तो इसमें कुछ नया सेटिंग नहीं करना पड़ा। हम केबल डाले, उस पर जो है जैक डाले, और कुछ नहीं, दूसरा कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग नहीं करना पड़ा, एकदम सुनाई दे रहा है। अब आवाज़ शायद मेरा क्लियर हो गया होगा। अब से गाइस सारा ब्लॉग में जो है माइक पहने रहेंगे। चलिए इसका अनबॉक्सिंग में देख लेते हैं, इसके अंदर भी क्या क्या है। थोड़ा एप्पल का स्टिकर दिया है कि नहीं,
गाइज इसको लगा लिए हैं सही तरीक़ा से, अंदर से एकदम पूरा भी लगा दिए हैं इसको। चलिए देखते हैं अब क्या क्या दिया है इसके अंदर। एप्पल का कुछ लिखा हुआ सर्टिफिकेशन ऑफ कॉम्प्लायंस देखिए ये वाला मिला है इसके अंदर, पता नहीं क्या है। और देखते हैं ये वाला भी दिया हुआ, एप्पल 1 ईयर लिमिटेड वारंटी। अच्छा 1 साल का वारंटी है इसमें, ये वारंटी वाला है। अच्छा ठीक है, ये वारंटी है इस बार, ये इसका स्टिकर नहीं है इसमें। चलिए अभी सबको अंदर कर देते हैं। हमको चेक करना था गाइस आज मेरा माइक, बोया का माइक जो है, एक बार आवाज़ ऐसे भी चेक कर लेते हैं निकाल कर। अभी जो है इसको प्लग आउट कर देते हैं और उसके बाद देखते हैं आवाज़ कैसा आ रहा है। एक बार प्लग आउट कर दो तो सचिन। गाइस देखिए अब जो है प्लग आउट कर दिए हैं और अभी जो है कैसा आवाज़ आ रहा है। अभी प्लग जो है निकाला हुआ है, डिफरेंस तो पक्का पता चलेगा, हम तो देखे हैं, ऐसा भी हम भी बहुत सारा वीडियो में देखे हैं, पता चलता है। चलिए अब इसको लगा कर देखते हैं। लगा दो कैमरामैन, फोकस करो। केबल, अब मेरा आवाज़ शायद पूरा अच्छा से आ रहा होगा। चलिए अब ये सब जो है अंदर कर देते हैं। क्योंकि अब तो इसको बाहर ही रखना होगा, ब्लॉग बनाएंगे इसको, अब बार बार पैक नहीं कर सकते, इसको बाहर ही रखेंगे अब। चलिए गाइस आज का जो है यही अनबॉक्स करना था हमको। और हम देखिए अब बैकग्राउंड कैसा दिख रहा है हम लोग का। चलिए गाइस इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।